अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और आपके बर्ड्स भी सब खैरियत से होंगे। अच्छा, आज जैसे ही मैं सुबह बर्ड्स को दाना डालने आया तो मैंने देखा कि हमारे बहुत से बजीज पैरेट मटकियों में जा रहे हैं। कुछ दिन पहले ही वीडियो बनाई थी जब हमने मटकियाँ लगाई थी और आज पर हम लेट भी हो चुके थे। तो इस पर मैं सुबह से आया हूँ, मैंने इनको दाना वगैरह डाला है, पानी डाला है, तो देखा है बहुत सारे बर्ड्स मैटिंग कर रहे थे। तो मैंने आज कहा कि आपकी वीडियो बना के आपको भी शेयर करूँ कि 3 से 4 दिन में हमारे बर्ड्स लोडियो में जाने भी लग पड़े हैं और माशाल्लाह मैटिंग भी करने लग पड़े हैं। और आज इस वीडियो के हम आपको मैं भी मैं कैमरा लगा कर आपको दिखाऊंगा। थोड़ी देर वाचिंग आप देखें, पूरी वीडियो देखें, आपको मज़ा आएगा।
ओके जी, आपको अगर वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और दुआओं में याद रखिएगा और अल्लाह के हाफिज़।